ब्लॉग करने ना करने का रीज़न है कि हम दोनों ही बिजी है और वो आजकल एक नया उसका फोबिया फियर हो गया है, इसलिए मैंने उसको नाम दिया है साउंड प्रूफ गेलू। एक लाउड स्पीकर लगा दूंगा लैपटॉप में, ठीक है? तो वो लाउड स्पीकर क्या करेगा, भां भां करेगा, ठीक है? भां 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 भां, मुँह तुमको भां भां कर देगी। हेलो गाइस, अभी हम लंच कर रहे हैं। बहुत लेट हो गया लंच क्योंकि गैस ख़त्म हो गया था। ये है दाबेली इंद्रधनुष। अरे मुँह पे रखो। हेलो फ्रेंड्स, आफ्टर लॉन्ग टाइम आज हम फिर से ब्लॉग कर रहे हैं और ब्लॉग करने ना करने का रीज़न है कि हम दोनों ही बिज़ी है और थोड़ा गैप हो गया है। और अभी आज गेलू घर पे है, वर्क फ्रॉम होम है उसका, और वो आजकल एक नया उसका फोबिया फियर हो गया है वो साउंड का। तो इसलिए मैंने उसको नाम दिया है साउंड प्रूफ गेलू। तो क्या होता है, अगर ऑफिस का कॉल है, ठीक है, तो ऑफिस का कॉल है तो जैसे ही कॉल आता है साइड साइड साइड, मेरे को सुनाई नहीं दे रहा है, मैं सुना भागती है लैपटॉप जैसे भागती है, साउंड साउंड डिस्टर्ब नो डिस्टर्बेंस। तो उसका साउंड के लिए तो पूरा परेशान हो गई है, और साउंड ना हो तो फिर भी भागती है। तो क्या है, गेलू से पूछते हैं क्या एक्सपीरियंस है, क्या हो रहा है, और गेलू को पूछते हैं अभी। गेलू, योर नेम इज साउंड प्रूफ गेलू, व्हाट इज योर से ऑन दिस? क्या है आपको कहना है? मेरे को ये कहना है कि मुझे कोई ज़ोर से बात करेगा तो डर लगता है, मैं नर्वस हो जाती हूँ, कोई ऐसा फटाक से कुछ बोल देगा तो इसके लिए तो मेरे को थोड़ा ज़्यादा साउंड हो गया या फिर बहुत लोग बात कर रहे तो आई एम बिट अफ्रेड ऑफ दैट। तो मैं काम करूँगा, इसमें एक लाउड स्पीकर लगा दूंगा लैपटॉप में, ठीक है? तो वो लाउड स्पीकर क्या करेगा, भां भां करेगा, ठीक है? भां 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 भां, मुँह तुमको भां भां कर देगी, मोर भां भां ले वो भां भां करेगा और बाकी सब टैट मुँह ऐसा साउंड तुम्हारा है। कां कां कर देगी ना, मोर भां भां कर ले, वो कां कां कर देगी। नहीं, मैंने एक हेडफोन मंगाया है गेलू के लिए ऑफिस का, तो हेडफोन लगाने के बाद फिर भी भागी, तो उसके नाम में मैं लिख दूंगा लाउड स्पीकर साउंड प्रूफ गेलू, इस माथे पे लिख दूंगा। ओके ओके। हेलो गाइस, अभी हम लंच कर रहे हैं। बहुत लेट हो गया लंच क्योंकि गैस ख़त्म हो गया था और गेलू खा रही है। वहाँ पे पावर चला गया है क्योंकि बारिश होने वाला है अभी। भातो डालमा पोटल आलू भजा है और ये कुछ आलू चकटा है और मेरा भी वही सिस्टम है, भातो डालमा। मस्त लोग हो लो। खाते हैं, बहुत लेट हो गया, अभी 3 बज गया, गैस ख़त्म हो गया था, गैस मंगा के खा रहे हैं अभी। गैस मौजा के खा रहे हो? गैस खा रहे हैं क्या? ठीक है, खाते हैं। हेलो गाइस, खाना तो हो गया हम लोग का। तो खाना खाते टाइम ही बारिश हो रहा था, तो अभी जस्ट छूटा है बारिश, ठंडा हो गया वेदर। ओ, ये बाकी वाला पेड़ जो था, जो बच गया था, वही ले रहे हैं आज ओके। ठीक है, वेदर तो ठंडा हो गया, बारिश हो गया अच्छा वाला। मुझे तो सर्दी पकड़ लिया था बीच में, और लाइन आ गया ना, पावर भी नहीं था, लाइन आ गया। गेलू तो काम कर रही है बैठ के, जा कादीप जा। मेरा स्त्री मेरे को बोलता है कि जा कॉफ़ी बनाओ, क्योंकि मेरा ऑफिस के टेबल में अभी तो कॉफ़ी आ जाता है। कि कौन करवा मनुष्य, जुग उल्टा है। मेरा स्त्री बोलता है मेरे टेबल में कॉफ़ी अभी तक आ जाता है। ये तुम्हारा घर है, ये तुम्हारा ऑफिस नहीं है गेलू। मैं घर का भी काम कर रही हूँ
घर से ऑफिस का काम कर रहे हो तो ऑफिस घर हुआ ना। तो तुम्हें जो दो कॉफी जाके तो 4 बजे तुम- देता है हाँ, वो उसको तुम, बुलाओ। वो तुम। मैं क्या रामू काका हूँ? हाँ, सोमू काका। हम सोमू काका। कॉफी चाहिए जल्दी जल्दी, टाइम वेस्ट नहीं करने का, अपना कॉल है। कॉफी कॉफी। जुगो उल्टा हो गया, ठीक है, क्या करे अभी। मुझे भी थोड़ा पीना है तो मेरे को बनाना पड़ेगा, बर्तन मांजना पड़ेगा। पहले बर्तन मांजेंगे फिर कॉफी बनाएंगे। दुख कहानी किए बुझेगा। पास्ता बना रहे हैं आज। कल रात को मैंने खाया था पास्ता, वही गेलू को पता चल गया मैं खाया हूँ, तो मेरे को बोले ये फिर से बना, तो अभी बना रहा हूँ। बॉईल करना पड़ेगा पहले इसको। इंद्रधनुष रेनबो, बारिश हुआ था इसलिए रेनबो आया है। हंस चुका हूँ पर ठीक है, चलते हैं पास्ता बनाने। ये हुआ है पास्ता। हो गया, इज इट रेडी? यस, चीज़, चिली फ्लेक्स और ओरेगानो मिलके। खाना पक्का है चिता। इट्स लुकिंग यम बाय द वे। यम यम है हम। ये है दाबेली, दाबेली को दाबेंगे। खाएगी दाबी दबा दाबेली मराठी ये खाते हैं। उड़ीसा का फेस्टिवल है रज, आज रज है, पहली रज है, तो हम तो दोली फोड़ी खेल नहीं पाएंगे। क्या याद है, दोली खेलने के तो दोली छींट जाएगा। तो गेलू वहाँ पे खा रही है और मैं पूरी सीमेंट गई थी और डाल हुआ है हमारे को। कुछ तो है नहीं यार, खाना खा के जो है खुश हो जाएंगे और क्या। और कुत्ता एक बालकोनी में, देखो बालकोनी में बैठा है कुत्ता। देखो बालकोनी में कैसे चिया है, चिया ही चिकन बालकोनी में देखा लगेगी। देख हेलो गाइस, मैं अभी डोसा बना रहा हूँ। एक्चुअली आज गेलू ने सब डोसा बैटर बनाया था, तो आज सुबह से बस डोसा ही घुमा रहे हैं। लंच में कुछ ऐसा हुआ नहीं, डोसा खाए थे। अभी इवनिंग हो रहा है, अब भूख लगा, चाय के साथ थोड़ा उत्तपा टाइप का खा रहे हैं। खूबसूरत हो रजत जी, थोड़ा सा तेल। बहुत भीड़ है, बहुत भीड़ा है। बहुत भीड़ है। ये 10 मिनट रे ऐसे जब हमारे घंटे लगे हुए थे, 1 घंटा लगेगा। कितना टाइम लगेगा? बन रहा है उधर। दिख रहा है बटर भाई, बटर दिख रहा है।
अरे ମୋ ପାଇଁ ରଖ, ମୋ ପାଇଁ କିଣିଲ ନିଜେ ନିଜେ ଖାଇଦଉଛ। ଆରେ ଭଲ ଲାଗୁଛି ନା? ମୁଁ ଖାଇବି ଏବେ, ଆଉ ତମକୁ ଦେବିନି ତ? ସବୁ ଖାଇଗଲାଣି 10 ବରା।